अस्सलाम वालेकुम भी के हाल है। उम्मीद करता सारे बड़ा ठीक हो। तो लैपर आंदा कणक बढ़ना कान तो चेक करो ऐस पई इनको ऐसा सिस्टम लग गया ना। चेक कर क्लाच टायर की हुआ काम चल रहा है। देखो सिस्टम एक टायर पूरे आज़ाद है। हाँ और होना सर लैपर चाहूँगा हैं बस मैंने हाँ itu coba wara लैपर में चाया हाथ भी नहीं निकल रहे। क्या सिस्टम है ये लैपर यार नहीं क्या साढ़ा लगता लग गया चल बसा न्यूज़ देखो कोई भी एडी कोई नहीं मतलब सीधा जड़ा होंदा ना साफ कदा वैपर दे हो रही होंदा फूल शूले नहीं टपदा। तो देखो जनाब मौसम भी जड़ा नहीं बड़ा और जिकुन बन गया बदल शदल भी है। दुआ करो सारे बरा के अल्लाह पाक खैर करे। टायर शहर फिर लग पे मेहनत खतरा बन गया वो दूर डेरा अग कई ले कूल है सही उम्मीद है लग वैसी वीडियो हम वेदे हैं ट्रैक्टर लैक चल रहे हैं अगर एक और कूल है दुआ करे सारे बड़ा निकल बन नहीं नवा प्रोग्राम बढ़ बन चेक करो 2006 मॉडल ट्रैक्टर है 480 चेक कर लैपर बद होया। हाँ मैं यार मिस्त्री लाए हुआ टाइम कोई ना इन ट्रैक्टर देख लें आख्या तू कणक बड शेर है कला ठीक है। तो ये हूँ कणक बड देसी मजदूर हो बैठे हूँ सामने ये कणक बड सी मैं मिस्त्री का ख्याल करे नाले अपने जानवरों का ख्याल करे संभाले रखे ए इतों आई लै आना ही इतों इंज इतों इंज कर कप्पे हो तैन चढ़ नहीं पैना इधर ही तो जान है। दुआ करे लगाऊंगा इधर बिचू भी नाल बोरा टोया फीटर चेक करो नाल गवाट के शामी छट गया सुनते कणक मंजाबदी पई है कणक हो गई ठंडी इस वजह तो मैं क्या यार थोड़ा जहा टाइम जलिया तो बरावा नाल ना शेयर करिए वीडियो बाकी ऐसा कर रहा हूँ चेक करें ये मंजाई बड़ी नहीं कर लो किले तो नहीं भी कहीं फला बमाई रखा वेदे ने भी सारी कणक मंजा छड़ना 100 सारी मंजा दी है इतनी मेहनत करी है। जमींदार का उंज प्रोग्राम गौरमेंट बाढ़ छड़िया 6000 तो खाद लैके यूरिया सटते रहे हैं हूँ कणक 3000 तो ही वधी बचना के भी तेल खाद कढ़िए तो भाई थान नहीं बचनी मजदूरी
साढ़े सिस्टम बनया पिया हूँ फाइनली ट्रैक्टर लगूगा तो सारे भी दुआ करो खैर खरीद नाल गुजर बन गए ये इत्थे खड़ी फाइनली यार खड़ी नाल अड़ गया खड़ी नाल अड़ गया थोड़ा बैक किया बैक करके टपाऊंगा है पई है खड़ी अगर ट्रैक्टर नाल अड़ गया है तो थल्ला किया तो नुकसान को नहीं बात गई आउन दे गुजर गया मगर जी में चाक है ठका छो इन्हें सिर उंगली मरोड़ है जनाब वाहन आन दिखो बढ़ना कान है चेक करो ये वाहन है लैकर शुरू हो गया ओ मेरे मजदूर बैठे चेक करो लैपर जनाब चल गया ओके हो गया ओके हो गया तो सारे भरावां नूं वीडियो कर दें एंड अल्लाह हाफिज़।